कहाँ पे घूम रहे हो आप? वही कौन सी फ्रेंड आपका वीडियो देखती है? हर्षिता। हेलो बोलो उसको। बोलो हेलो हर्षिता। हम नहीं बोलने वाले। और क्या बोलोगे हर्षिता को? कुछ नहीं। कुछ नहीं बोलोगे? बोलो आ जाया करो ये वाले मॉल में, मिल लिया करो मेरे से। मॉल में मैं से मिल लिया करो। कभी कभी मॉल आया करो। कौन सा मॉल? वेगस मॉल। ये इतना भी दूर नहीं है। इतना भी दूर नहीं है, पास में है। क्या कर रहे हो टिया, क्या खा रहे हो? बता जो वीडियो बनाती है ना वो मम्मा है।